और भाई क्या खबर है? बोलो खाना वाना ले रहे हैं। आवाज़ आएगा कि नहीं पता नहीं। हेडफोन दे दूँगा तुझे। होगा। लंबा वाला भी लेके आया हूँ। लंबा वाला भी लेके आया। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। इसके मुंह में पैदाशी सुपारी है। डेली फोटो है सब है। हाँ चलो क्या भाई, किसने बोला गोप्रो चाहिए? अच्छा गोप्रो, अच्छा फोन माउंट लगा लो हेलमेट पे, हो जाएगा। चल forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. ये होता है व्यू। मुझे यहाँ कोई प्लॉट दे दे, मैं यहीं पे बस जाऊंगा। अच्छा
से ये है रास्ता रोडिंग है जो ये देखिए रास्ता कैसे जाएगा बे बुलेट है। ये देखिए रास्ते का हाल। पहाड़ी पे घूम चुके हैं बोलते हैं। ये हमारा कौन सा पहाड़ है? ये बोराइल रिजर्व फॉरेस्ट रॉयल रिजर्व फॉरेस्ट। और ये हम एंटर कर चुके हैं। नॉर्थ काटा हिल पे एंट्री कर चुके हैं। यहाँ से स्टार्ट होता है रॉयल रिजर्व फॉरेस्ट। तो आगे देखते हैं क्या होता है। बहुत ही मुश्किल रास्ता है। और बहुत दूर जाना है। यहाँ लिखा तो है मैनेट वॉक, लेकिन कोई लोग दिख नहीं रहे। तरफ जाए इधर से निकल। देखिए यहाँ का रास्ते का हाल। इधर इधर स्ट्रेट चल। और ये है नदी। उधर निकलेगा, चलना। बारिश में जाते हुए लैंडस्लाइड हो गया। यहाँ शायद झरना था। ठीक है, लैंडस्लाइड। ये देखिए रास्ता स्लाइड हो रखा है यहाँ पे। और रास्ता का ये हाल है। देखिए कितने मेहनत करके जा रहे हैं। और ये सक्सेस हो गया।
कहीं से कनेक्टेड ही नहीं, बीच में नदी आ जाती। वो एक पूरा आ रहा है। ये देखिए इनको मस्ती चढ़ी है इनको भी हमारी तरफ। आइए आइए, रोड देख लिया होगा, हाँ बीच से निकालिए। सुंदर सा नज़ारा जो साउंड आपको सुनने को मिल रहा है, आगे जाते हैं फिर देखते हैं आगे होता है क्या। और ये देखिए, ओ भाई साहब देख लो, इधर से उतर